हेलो गाइस, नमस्ते। आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो मैं आ चुकी हूँ आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर। तो मैं आपको आज एक मेडिसिन के बारे में बताना चाहूँगी जो कि है बच्चों के कोल्ड के लिए। जिस बच्चे को ज़्यादा कोल्ड हो रहा हो, बहुत दिनों से हो रहा हो, गले में खींच खींच या ईयर्स में पेन पेन जो होता है वो बच्चों के होता है कोल्ड से। तो इसलिए मैं आपको आज ऐसी ही एक मेडिसिन के बारे में कुछ जानकारी दूंगी। ये देखिए मेरे पास है ये मेडिसिन, जो कि इस सिरप का नाम है मैक्स्ट्रा सिरप, जो कि बच्चों को कोल्ड में दिया जाता है। जो ये बच्चों को, छोटे बच्चों को दी जाती है, 2 से 5 साल तक के बच्चों को जिसको ज्यादा कोल्ड हो। इस मेडिसिन का फोटो मैं आपको यहाँ पर शो कर दूंगी। और ये मेडिसिन बच्चों को दी जाती है 2.5 ml सुबह, दोपहर और शाम को। इसे लेने से बच्चों को तुरंत ही खांसी में रिलीफ मिलता है। और आपको ये 3 डेज लेनी है जिससे कि बच्चा पूरी तरह स्वस्थ हो सके, ठीक हो सके। और इस टाइम वायरल भी चल रहा है, मौसम चेंज होता रहता है, इसलिए आप अपने बच्चों को ये बेझिझक दे सकते। और इस मेडिसिन की कॉस्ट है जो कि है, इसका MRP है 96 रुपीज़। और आप कोई बड़ी मेडिकल स्टोर से लेते हैं तो ये आपको 10% ऑफ पे भी मिल जाएगी। थैंक यू। मेरा आपसे अनुरोध है कि ये मेडिसिन आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना ना लें। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें उन बच्चों की मम्मियों को जिनको बच्चों को खांसी में, कोल्ड में दिक्कत हो। तो ताकि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूल के। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।